नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा चैनल स्मार्ट लिविंग में। मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक अनबॉक्सिंग। जो मैंने एक बोट का केबल मंगवाया था, बोट कंपनी का। इससे पहले मैंने हेडफोन का भी रिव्यू किया है और अनबॉक्सिंग किया है। तो मुझे वो बोट हेडफोन अच्छा लगा, इसलिए मैंने बोट का एक USB केबल मंगवाया है, माइक्रो USB केबल। तो मैं उसका अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। देखिए, ये बिल है, बिल का रिसिप्ट है। इसमें पूरा दिया है। इसके साथ एक 52 रुपीज़ का टाटा अग्नि टी मंगाया मैंने, क्योंकि डिलीवरी फ्री हो इसलिए। और एक जो रिसिप्ट है, ये जो है बोट इंडस्ट्री केबल्स माइक्रो USB केबल है, ग्रे कलर का। 299 है, वैट 6% इतना होता है वैट और टैक्स अमाउंट। और टोटल एक बॉक्स में पैक हो गया है। देखिए, ऐसा पैकिंग है। इधर दिया है टफ केबल, माइक्रो USB केबल 1.5 मीटर का है। मेटेलिक केबल्स फॉर एंड्रॉयड फोन टैब्स एंड अदर माइक्रो USB डिवाइसेस, प्लग इनटू निर्वाणा। इधर बोट ब्रांडिंग दिया है, 2 ईयर वारंटी। इधर सपोर्ट दिया है, माइक्रो USB केबल वर्क्स विथ एंड्रॉयड ब्लैकबेरी विंडोज। इधर भी बोट का ब्रांडिंग दिया है। 5 फीट इसका टोटल लेंथ है, 1.5 मीटर। ओके, इधर हैंग के लिए दिया है। देखिए, पैकेजिंग बहुत अच्छा है इसका, अमेजिंग पैकेजिंग है एकदम। बॉक्स भी अच्छा है। और ये है केबल। देखिए, इधर पूरा मेटल है, ये भी मेटल है। और ये भी पूरा मेटल का कवर है वायर को, क्योंकि किधर भी टूट नहीं जाए इसलिए। ये देखो, ऐसा बहुत स्ट्रेंथ है, स्टर्डी है। 5 फीट इसका लेंथ। ठीक है, इधर बोट ब्रांडिंग दिया है और इधर USB का लोगो दिया है। इधर नॉर्मल USB पोर्ट दिया है और इधर USB का लोगो दिया है, क्योंकि वो ऐसे ही लगाना है कि जब भी लगाना हो किसी भी डिवाइस में तो ये लोगो ऊपर रहना चाहिए। और इसमें भी वैसे ही है, ये जो USB का लोगो ऊपर रहना चाहिए, ऐसा मोबाइल को इंसर्ट करना है। तो ठीक है, मैं आपको अभी ये मोबाइल के ऊपर टेस्ट करके देखता हूँ। ये मेरा MI Redmi Note 3 का चार्जर है, ये 2 एम्पेयर का चार्जर है। अभी इसके साथ देखेंगे हम कितना स्पीड से चार्ज होता है। देखिए, पूरा केबल टेंगल फ्री है, तो मैं इसको चार्ज पे लगाने वाला हूँ। देखिए, पूरा वर्क हो रहा है। देखिए, परफेक्टली चार्जिंग हो रहा है अभी। तो मेरा रिकमेंडेशन आपके लिए यही है, जो इनबॉक्स जो केबल आता है, इनबॉक्स जो भी माइक्रो USB केबल आता है, वो इतना स्टर्डी नहीं रहता है, इतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है, और उसका क्वालिटी इतना अच्छा नहीं रहता है। इसीलिए मैंने ये केबल मंगवाया है। तो आपको भी अगर केबल लेना है तो बोट कंपनी का लीजिए। मैं बोट कंपनी का एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि
इसका मुझे क्वालिटी, पहले तो मैंने हेडफोन लिया, आप मेरा हेडफोन का भी रिव्यू देख लीजिए। उसके बाद मैंने एक केबल मंगवाया, उसकी क्वालिटी देख के ये मैंने USB केबल मंगवाया, ये भी 100% मुझे बहुत अच्छा लगा है, क्योंकि इसीलिए मेरा रिकमेंडेशन है आपके लिए। आपको भी अगर केबल लेना है, कोई भी माइक्रो USB केबल, तो बोट कंपनी का ही लीजिए। ओके, थैंक यू। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू।